ये अपनी मोरले का एक लूप का पैनल है, जिसमें हम डिवाइस चेक कर रहे हैं भाई कितने डिवाइस आ चुके हैं। नॉर्मल पहले पोजीशन में ये ऐसा रहता है बाहर। अब हमें चेक करना है, जैसे हमने वायर जोड़ के आए ना, तो ये फॉल्ट में शो हो रहा है, मतलब ये डिवाइस आ रहे हैं कि भाई हमें ऐड किया जाए। ऐड डिवाइस जैसे हम चेक करके भी देख सकते हैं, एक ये आ रहा है डिवाइस ऐड के लिए हो रहा है, जैसे 62 नंबर और 63 नंबर ये आते हैं ना, वो ऐड के लिए बोल रहे हैं। अब ये 15 नंबर डिवाइस ऐड के लिए मांग रहा है, ये पूरे ऐड के लिए बोल रहा है। अब हम चेक करते हैं इसमें हम डिवाइस पूरे कैसे ऐड करते हैं। जैसे पहले इसमें पहला ऑप्शन बोलता है जिसमें निकलता है फायर, फॉल्ट, डिसेबल, इन टेस्ट और एक्शन पे 5 नंबर दबाएंगे और फिर बाद में ये मांग रहा है पासवर्ड के लिए जो आप देते हो वही पासवर्ड होगा। बाकी आप ये हमने इसमें पासवर्ड डाल दिया है। पासवर्ड डालने के बाद ओके के बाद में हम ये टेस्ट आ रहा है, फिर सेट क्लॉक आ रहा है, डिसेबल अनेबल आ रहा है, व्यूअर आ रहा है और डिटेक्शन मोड आ रहा है, पैटर्न डेरी आ रहा है और कमीशनिंग आ रहा है। तो हमें कमीशनिंग में जाना है। कमीशनिंग के लिए 7 नंबर पे आना पड़ेगा। अभी हम आ रहा है मेमोरी इज लॉक, प्रेस ओके की टू अनलॉक। अभी मेमोरी लॉक है, उसको अनलॉक करने के लिए आपको ओके का बटन दबाना पड़ेगा। ये ओके दबाने के बाद इसमें आ रहा है जर्नल ऑप्शन और ये दूसरा आया लूप और लोकल इनपुट, लोकल आउटपुट, जोन, लॉगिन्स और डिटेक्शन मोड और डेली टाइम और पैनल और जीरो आ रहा है एजिट कमीशनिंग, यानी कमीशनिंग से बाहर होने का। तो हमें अपने डिवाइसों को ऐड करने के लिए इसमें लूप में जाना पड़ेगा, जो 2 नंबर पे है। 2 नंबर पे ओके करेंगे। ओके करने के बाद आ रहा है एडिट डिवाइस और लर्न और लूप से रीस्टार्ट। अब हमें लर्न करना पड़ेगा इसमें। ये ये लर्न करने के लिए हमें यहाँ पे लर्न पे जाके ओके करना पड़ेगा। इस पर कन्फर्म के लिए ओके मांगता है। ओके का बटन करने के बाद हमें ये टोटल ये डिवाइस बताता है भाई कितने डिवाइस आपके आ रहे हैं। अब इसमें टोटल 61 डिवाइस बता रहा है अभी, जो हम चेक कर सकते हैं भाई जो हमने नंबरिंग दी है वो नंबरिंग यहाँ आ रहेगा। जैसे हमने 1 नंबर से स्टार्ट किया था, 1 से लेकर 4 तक, 4 से 8, 8 से 12, 12 से 16, 16 से 20, 20 से 24, फिर ये 25 हमारा ख़राब डिवाइस था, इसको हमने हटा दिया। 26 से ये आ रहा है। ये अपने टोटल डिवाइस आ गए, जितने हमने डिवाइसों को नंबरिंग दी है वो सब आ गए हैं। अब इससे हमें बाहर आना पड़ेगा और ऐसे बाहर फिर ये आ रहा है एजिट कमीशनिंग से बाहर आने के लिए। ओके जीरो बटन दबाया, एजिट से बाहर हो गया। अब इसमें 7 नंबर के लिए बैक का ऑप्शन है, जिससे कमीशनिंग या व्यू आ रहा है ना, इनसे बाहर होने के लिए। अब आ रहा है टोटल अपने इस व्यू से लॉग आउट करने के लिए। तो लॉग आउट से पहले हम इसको रीसेट करेंगे, सिस्टम रीसेट करने के बाद अपने पास जो फॉल्ट आ रहे हैं ना, पहले 92 फॉल्ट आ रहे थे, अब ये अभी बजर की आवाज़ आ रही है, इसको बंद करने के लिए मूड बजर का बटन दबाएंगे। अब इसमें 2 या 3 अपने फॉल्ट आएंगे। जो पहला ऑप्शन आता है अपने फॉल्ट का लूप ओपन सर्किट, अभी लूप ओपन है, तो ये हमने जो वायर पूरा टर्न होकर वापस आता है ना, उसको अभी हमने कनेक्ट नहीं किया, अभी सिंगल वायर पे चेक किया। और दूसरा आ रहा है बैटरी मशीन, जो हमने इसमें अभी बैटरी नहीं लगाई है। ये हो गया अपने ऑटो लर्न करने के डिवाइसों को ऐड करने का। ओके, थैंक यू।